Urban Cooperative Bank was commenced in 1972. पीछे रीजन था बिकॉज ऑफ द रायट्स इन 62-65 नंबर ऑफ शॉप्स फॉर बर्नड रिजल्टिंग इन एनहांसमेंट ऑफ पॉवर्टी अमॉन्ग द पीपल. दे स्टार्टेड ए एसोसिएशन of collecting money from every shop as per bazaar type, but it failed in 1970. In 70, I was the chairman of Credit Society of Hindustan Zinc, a cooperative society. Therefore, I thought this association can be converted into a credit society, so that there is a government involved in getting the money back from the people who take loan as per cooperative system. I met the cooperative department officer and came to know that there is a provision for starting a urban cooperative bank in Udaipur. So we called the meeting of some businessmen and inform them that we should start this bank and this association should merge in it and buy the share of the bank. That was agreed. We collected 52,000. Later on it was enhanced to 1 lakh, and with the help of support from governor of Reserve Bank, within a year we got license. And fortunately, we got a permanent license, with the result that we started a normal banking system. Now, how to start a banking system? Because we were all novice in the line, hardly a knowledge about the banking system. We employed the retired high-level officer of Rajasthan Bank as an advisor to train our boys, and so smoothly the bank is started as per norms of Reserve Bank of India, ensuring that we should not commit any fault, any wrong system or mistakes in its operation. And that was ensured by this retired experienced banking hand, which we collected them, employed them to teach, train our boys. Anyhow, the banking was started, and there's a lot of story behind it. The problems come in the way. Anyhow, we made our own principle of bankering and explain to the workers, if you don't work properly and we don't earn the money in banking, the first thing, the casualty will be you. If there is no money, you will be out. So if you want to save your service, you have to work honestly and considering as your own bank, your own institution. That went in their mind and they became quite loyal to the group. The first thing was for me to bring the loyalty of employees, because loyalty of employees is important to run the bank in its proper way. Second, we have some other norms, like telling them that we cannot afford to pay you overtime. You should, our 2 o'clock we close the bank. And after 2 o'clock, you complete the sheets. If it is done in 1 hour, 3 o'clock, you go home. 5 o'clock, you go home. At 5 o'clock, 6 o'clock, you go out. 6 o'clock, no overtime. Overheads was kept as low as possible, because overheads are eaten. What is the overhead of a bank? Is the manpower. The major cost of the banking is the manpower.
If you control the manpower, their overheads, then there is always a profitability. I have never seen that any bank can make a loss unless their employees are not efficient or mishandle the system. Secondly, we didn't provide any telephone in the houses of the officers. I said after 5 o'clock you should not work for the bank and phone is not required. No vehicles. Directors were asked to give services free of charge with no any emoluments. Similarly, the TA's bill were also controlled. There was hardly any TA bill for any director in my working career of in that bank for 20-25 years. By keeping controlling the expenses and enhancing and employing a client which is good for business, some of them are like Chandra Singh and Sons and Green Roadways, so Universal Corporation, like Liberty. So these people was giving good profit and the another thing which we started here is housing. My Hindustan Zinc employees were made members here. I promoted them to build the houses, give them the good loan. This installment was recurred from Hindustan Zinc salary directly to the bank that I manage. So we got the business and they got the houses. So in this way, I think during that time, more than 400 to 500 houses were built with the loan given by our bank. And that lot of people got the advantage. So housing was one of the important sectors which we take up, business another one. And the most important thing is the bank was to support the small businessmen. We asked these businessmen to pledge whatever the small house they have got, bring two guarantor to guarantee it and take the loan. And anyhow, we were able to disperse about 40% to 50% of money in the loan. Another important thing was that Avadhi per loan was restricted to less than 1% against the banking norms of 5%. So we didn't allow anybody to take our money and not to return. We can avoid court, go directly to joint director of cooperative. He has got a judicial power. He can immediately call for nilam of that party. And that's how we able to run the show. हमने public relation के ऊपर problems आए आती है तो तभी सभी support किया bank ने. For example, जब Kuwait में war हो गई थी, काफी हमारे member Kuwait से भाग भाग के आ गए थे, and they left everything there. So उनको 25,000 के आसपास लोगों को लोन दिया और ताकि उनकी लाइफ थोड़ी जम सके और हेल्प की. कंप्यूटराइजेशन सबसे बड़ी बात थी कि आवर्स वाज द फर्स्ट बैंक इन 93-94 वी स्टार्टेड कंप्यूटराइज द सिस्टम, जबकि उदयपुर के किसी बैंक इंक्लूडिंग गवर्नमेंट बैंक ने स्टार्ट नहीं किया था. इससे हमने वर्कर्स को कहा कि अब आपका क्लोजिंग टाइम जो 2 बजे है उसको बढ़ा के हम 3-3:30 बजे करते हैं, और 3:30 बजे ये क्विक, इफ द सिस्टम इज़ वर्किंग गुड इट विल क्विकली डन एंड यू कैन गो एट 3:30. तो ये कंप्यूटराइजेशन सिस्टम लगाया इसमें. बेसिकली इन द एंड मैं आपको ये कहूँगा कि
कोई भी बैंकिंग चलानी या कोई भी बिजनेस चलाना है तो सबसे पहले उसकी होनी चाहिए कि एम्प्लॉयज़ की लॉयल्टी इसके अंदर हो, इंटीग्रिटी हो और ओवरहेड्स कम हो। अगर ओवरहेड्स में खा गया तो आपका प्रॉफिट नहीं होगा। और हमने शुरू से चाहा कि 50% बोनस चालू किया, जो अभी भी चल रहा है 50% बोनस, ताकि शेयर होल्डर को अगर 50% बोनस मिलता है तो उसको इंटरेस्ट रहेगा और वो बैंक में ज़्यादा से ज़्यादा इंटरेस्ट लेंगे। अगर शेयर होल्डर इंटरेस्ट लेंगे और एम्प्लॉयज़ लॉयल रहती है तो मेरे ख्याल से कोई इंस्टीट्यूशन फेल नहीं होगा। नहीं, वो तो जो बेसिक चीज़ स्टाफ के लिए ही है कि एज आई टोल्ड यू कि बी लॉयल टू द इंस्टीट्यूट, क्योंकि अगर आपकी लॉयल्टी नहीं होगी तो आपका काम कभी ठीक नहीं होगा। इंटीग्रिटी रखो आप, और वर्किंग एटमॉस्फेयर बैंक का बहुत क्लीन और क्लियर होना चाहिए, हेल्दी होना चाहिए। मतलब ये कि स्टाफ को आपको अपना ड्रेस पहन के आएगा, ड्रेस कोड रखो, हालांकि इट विल कॉस्ट सम मनी बट इट विल हेल्प देम, ताकि वो भी खुश रहे। और स्टाफ को आप लोन जो देते हो तो उसमें कुछ कंसेशन रखो, इंश्योर दैट कि एवरी स्टाफ मेंबर हैव गॉट हिज ओन हाउस, उसके लिए इसको लो इंटरेस्ट पे लोन दो। इस हैज़ अ लॉट ऑफ फैसिलिटीज़ यू कैन प्रोवाइड देम, सो दे उनकी लॉयल्टी आपके साथ रहे और इंटीग्रिटी भी रहे। जब बैंकिंग लाइसेंस मिला तो हमको रेगुलर पूरी बैंकिंग डेवलप करने के लिए काम करना था। उस ज़माने में हमने बोर्ड ने ये मतलब आपस के हमारे ऑफिस बियर ने ये तय किया कि क्यों ना किसी अच्छे प्रोफेशनल को इसके अंदर लाया जाए। उस ज़माने में हमने एक मिस्टर जारी थे, उसको स्टेट बैंक ऑफ बीकानेर जयपुर में वो सर्विस करते थे, उनको वहाँ से हमने सर्विस मतलब रिटायरमेंट लेने के बाद में हमने उनको हमारे यहाँ लेके आए। एंड उससे उसने आदमी ने हमारे को मदद की रियल बैंकिंग स्टार्ट करने के लिए। उन्होंने हमारे बच्चों को भी ट्रेन किया, हमको बैंकिंग सिखाई, हमारे दूसरे मेम्बरों को बैंकिंग सिखाई। इसके बाद में उन मतलब जब हमारे को लाइसेंस मिल गया और हमने जब बैंकिंग स्टार्ट की तो हमारे साथ सबसे बड़ी ये दिक्कत आई कि जो बेसिक फंडामेंटल जो नेसेसिटी होती है बैंक चलाने के लिए वो सर्विस हम दे नहीं पा रहे थे। बहुत सी ऐसी बातें थी उसके अंदर, जिसमें से एक दो बातें ये भी थी कि जैसे क्लियरिंग फैसिलिटी, तो क्लियरिंग फैसिलिटी में क्या होता था कि दूसरी बैंक में जो कोऑपरेटिव बैंक थी उसके अंदर जब चेक जमा कराते थे तो 7-7 दिन लगते थे उसको क्लियरिंग होने। हमने ये तय किया कि हम सेम डे ये फैसिलिटी हमारे क्लाइंट को देंगे। ये एक सबसे बड़ा अचीवमेंट था हमारा। उसके बाद में हमने दूसरी जो कमी थी हमारे, हम डीडी नहीं दे सकते थे, बैंकिंग ड्राफ्ट नहीं दे सकते थे। हमने बैंक ऑफ इंडिया से एक कोलैबोरेशन करके एक जॉइंट वेंचर बनाया कि ये फैसिलिटी हमने बैंक ऑफ इंडिया से एट पार ली। उसके लिए हमको आगे जाके फ़ायदा भी हुआ और उससे हम बैंक ऑफ इंडिया के जो ड्राफ्ट थे वो हम सेम डे हमारे क्लाइंटों को देते थे। तो ये दो बहुत बड़ी चीज़ें थी जो एक बिजनेस हाउस के लिए जो नेसेसिटी है वो हमने जब प्रोवाइड कर दी तो लोगों के अंदर एक कॉन्फिडेंस बढ़ा हमारे काम का और धीरे धीरे हमारे डिपॉजिट भी बढ़ते गए। इस तरह से हमने अपने डिपॉजिट भी बढ़ाए,
इस तरह से हमने अपने काम काज को भी बढ़ाया, लोगों को हमने करंट अकाउंट के लिए इन्वॉल्व किया, मधु किया, और उनको हमने सेटिस्फाइड किया। साथ साथ हमने मैक्सिमम बेस्ट सर्विसेज भी हमने उनको प्रोवाइड की। जैसे ये दूसरी बैंक में जाते थे, इनको एक घंटा लगता था, हमने 10 मिनट में उनका काम पूरा कर दिया। तो वो एक एक एट्रैक्शन था हमारी रियल बैंकिंग स्टार्ट करने। इसके बाद में हमने ये तय किया कि जो हमारे शेयर होल्डर हैं उन शेयर होल्डर को हम 50% डिविडेंड देंगे, और हम इस काम में कामयाब हुए कि सिंस इंसेप्शन हम आज तक भी हम 50% डिविडेंड हमारे शेयर होल्डर को दे रहे हैं, जो शायद पूरे राजस्थान के इंडिया में एक मिसाल है। इस तरह से एक 50% डिविडेंड देना कोऑपरेटिव सोसाइटी के लिए बहुत बड़ी चीज़ है। सेकंड, हमने धीरे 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 अपने डिपॉजिट बढ़ाने के लिए हमारे जो लेडीज़ थी, हमारे जो बच्चे कुवैत में, दुबई में, मिडिल ईस्ट में थे, उनको हमने समझा के उनके फंड्स, उनके मतलब अकाउंट अपना ओन बिल्डिंग हो। हमने हमारी अपनी ओन बिल्डिंग बैंक की बनाई, जो कि एक अपने आप में मिसाल है, और वो बहुत मतलब हमारे पूरे एज के हिसाब से, हमारी बैंक की जो मतलब वो है उसके हिसाब से बहुत बड़ा अचीवमेंट वो हम उसको मानते हैं। मतलब है जो आपको मतलब ये है कि हमने 20 साल के अंदर 100 करोड़ का डिपॉजिट का टारगेट पूरे करने की हमने कोशिश की, और हमने 20 साल के अंदर हमारा डिपॉजिट 100 करोड़ से बढ़ा दिया। हमने हमारे बोरा समाज के अंदर ज़्यादातर बिजनेस कम्युनिटी के लोग हैं, और जो लोग हमारे मिडिल ईस्ट के अंदर सर्विस करते हैं, अपना घर बार छोड़ के गए हुए हैं, तो उनकी जो सेविंग्स थी उन सेविंग्स को अट्रैक्ट करना था। बिजनेसमैन जो थे, छोटे छोटे बिजनेसमैन, उनकी सेविंग को अट्रैक्ट करना था, उनको मैक्सिमम फैसिलिटी मिले उसको अट्रैक्ट करना था। इस तरह से हमने जो हमारे समाज की लेडीज़ हैं उनको भी सेविंग की बहुत ज़्यादा हैबिट है, उनको अट्रैक्ट करना था। तो हमने पूरे हमारे जो समाज के लोग हैं उनको हमने इन्वॉल्व किया इसके अंदर, और उनको समझाया कि आप जो है इसके अंदर कंट्रीब्यूट करो, आपके डिपॉजिट हमारे यहाँ लाओ, और उनको हमारी जो हमने 2-4 एक्टिविटीज़ ऐसी की थी उससे उनको कॉन्फिडेंस उनका बढ़ गया, कि जिससे वो हमारे पूरे इसके अंदर एक्टिवली मतलब है ना वो अपने पैसों को हमारे यहाँ लाते रहे। मतलब हमने सिंस इंसेप्शन ऑफ द बैंक हमारा समाज में क्लोज निट हमारे रिलेशंस हैं। हम फेमस हैं बिजनेस के अंदर भी, हम इतने कोऑपरेट करते हैं क्लाइंट्स को, इतने प्रेम भाव से हम उससे पेश आते हैं, तो एक कल्चर हमारे समाज के अंदर है कि क्लाइंटों को अट्रैक्ट करने के लिए हमको कैसा बिहेव करना चाहिए। वही बिहेवियर आज मतलब है हमने अपने इस बैंक के अंदर जो एम्प्लॉइज थे उनको हमने सिखाया, और उनसे ये कहा कि ये अगर तुमने क्लाइंटों को मैक्सिमम फैसिलिटी प्रोवाइड की है, तुम्हारा अपनापन, तुम्हारा प्रेम, तुम्हारा मतलब आवभगत, उनको मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन देना, तो तुम अच्छे से बड़े क्लाइंट को तुम अट्रैक्ट करोगे। वो सिंस स्टार्टिंग हमने मतलब ये सिखाया उनको, और उन बच्चों ने आज तक ये मेंटेन कर रखा है। आज भी हमारा यहाँ का जो स्टाफ का जो बर्ताव है क्लाइंटों से वो बेस्ट इन द सिटी है। आज हम जो ग्रो कर रहे हैं इसका सबसे बड़ा रीज़न ये है कि वी मैक्सिमम पे अटेंशन टू अवर कस्टमर्स, और हम उनको मैक्सिमम ऑपरेट करते हैं क्लाइंट्स को, इतने प्रेम भाव से हम उससे पेश आते हैं। तो एक कल्चर हमारे समाज के अंदर है कि क्लाइंटों को अट्रैक्ट करने के लिए हमको कैसा बिहेव करना चाहिए। वही बिहेवियर आज मतलब है हमने अपने इस बैंक के अंदर जो एम्प्लॉइज थे उनको हमने सिखाया, और उनसे ये कहा कि ये अगर तुमने क्लाइंटों को मैक्सिमम फैसिलिटी प्रोवाइड की है, तुम्हारा अपनापन, तुम्हारा प्रेम, तुम्हारा मतलब आवभगत, उनको मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन देना, तो तुम अच्छे से बड़े क्लाइंट को तुम अट्रैक्ट करोगे। वो सिंस स्टार्टिंग हमने मतलब ये सिखाया उनको, और उन बच्चों ने आज तक ये मेंटेन कर रखा है। आज भी हमारा यहाँ का जो स्टाफ का जो बर्ताव है क्लाइंटों से वो बेस्ट इन द सिटी है। आज हम जो ग्रो कर रहे हैं इसका सबसे बड़ा रीज़न ये है कि वी मैक्सिमम पे अटेंशन टू अवर कस्टमर्स।
banking from last 50 years, what do you feel about the next decade? इसमें क्या है, इसमें आजकल सेकेंडरी रिलेशन हो गए हैं बच्चों को, मतलब काफ़ी मतलब उसके हिसाब से, लेकिन हम हमको ये विश्वास है और हम ये जानते हैं और हमारे बच्चों को हमने ये सिखाया है सिंस स्टार्टिंग कि मतलब ये जो प्रेम भाव की जो बातें हैं और जो क्लाइंट और सेटिस्फेक्शन की जो बातें हैं, अगर वो तुम मेंटेन करोगे तो इस बैंक का नाम बढ़ेगा और उससे तुम्हारे क्लाइंट बढ़ेंगे। तो मुझे तो पूरा विश्वास है कि ये आगे भी मेंटेन होगा। 1973 से मैं इस बैंक में था, अर्बन उदयपुर अर्बन बैंक से काम कर रहा था, जब सिंस इंसेप्शन हमने बनाई थी तब से काम कर, तब अकेला एम्प्लॉय था, सारा काम मैं ही करता था, पियोन से लेके ऊपर था। उसके बाद धीरे धीरे एक हुआ, दो हुए, पाँच हुए, दस हुए, पंद्रह हुए, आज की तारीख में जो है एक बहुत बड़ी बैंक मतलब हो चुकी है और उसमें बहुत बड़ा काम हो चुका है। मेरे टाइम पर फर्स्ट ईयर में 9,000 का प्रॉफिट किया था हमने, किस तरह लोन दे दे के, और आज वो करोड़ों में हो गया। पहले सारा मैन्युअली काम होता था, उसमें स्टाफ रात रात भर काम करता था कभी कभी, तो इतना क्योंकि रात को 3-3 बजे तक भी हमने काम किया है। अब कंप्यूटराइजेशन आ जाने से और टेक्नोलॉजी आ जाने से वो काम मिनटों में हो जाता है। आज की तारीख में क्लोजिंग के टाइम पर मेरे ख्याल से हार्डली आधा दिन भी काम नहीं होता, जबकि वो रात को 2-2, 3-3 बजे तक करते थे, क्योंकि चेंज हो गया ना, तो टेक्निकल चेंज होने से अर्बन बैंकों में बहुत फायदे। और सबसे बड़ी बात, अर्बन बैंक जो होती है वो सिटी एरिया की होती है और कुछ एरिया की होती है, तो वो अपने कस्टमर को बहुत बेहतर तरीके से जानता है। तो कस्टमर और स्टाफ में मेल ज़्यादा अच्छा रहता है, क्योंकि वो जानता है कस्टमर को, तो अच्छी सर्विस देता है और आज दे रहा है। इसी वजह से आज अर्बन बैंक सब टिके हुए हैं, कुछ अर्बन बैंकों को छोड़ के, तो खासकर हमारी उदयपुर अर्बन कोऑपरेटिव बैंक जो 1.5 लाख से शुरू हुई थी, वो आज 1200-1300 करोड़ की बैंक हो गई है, और स्टाफ भी अच्छा काम कर रहा है, बहुत बढ़िया काम कर रहा है। शुरू से आज तक मेरे सामने कितनी बोर्ड आई, कितने चले, कितने चेयरमैन के नीचे काम किया, कितने शुरू से आज तक मेरे को सभी का सपोर्ट मिला, सारे स्टाफ का सपोर्ट मिला। तो अब ये क्या सब अपने, अच्छा सबसे बड़ी बात, यहाँ जो भी मैनेजमेंट काम करता है वो अपने खुद की मेहनत से करता है, यानी कि उसको एक पैसा ना तो बैंक से मिलता ना कुछ मिलता, फिर भी अपना टाइम निकाल के करता, वो एक बहुत बड़ी बात है। मतलब मैं दूसरी बैंक में भी काम कर रहा हूँ, वहाँ सब लेते, यहाँ कुछ नहीं लेते, फिर दो से 4 घंटे या लोन पास करते। तो तरक्की का आज डिजिटल हो जाने, टेक्नोलॉजी हो जाने से आज आप पैसा जो है उदयपुर से अमेरिका भेजना 3 घंटे में पैसा वहाँ पहुँच जाता है। उस ज़माने में पैसे की भेजना के कम्युनिकेशन ही नहीं होती थी हमारे टाइम पर। मेरे बात तो ये हो गया कि इतना मतलब टेक्नोलॉजी आ गई है कि मतलब बैंक का काम अब सारा टेक्नोलॉजी पर डिपेंड हो गया, दूसरे काम से सब कैसे किया जाए, कैसे बढ़ाया जाए। मोबाइल बैंक आप घर बैठे पैसा जमा करो, घर बैठे पैसा ले लो। अभी रिजर्व बैंक ने नया लेटेस्ट निकाल दिया है कि डोर टू डोर मतलब बैंकिंग करनी है अर्बन बैंक को, उसे ये है कि आपके घर आके कैश ले जाएगा, आपके घर आके कैश दे जाएगा, आपको जो भी बैंकिंग सर्विस है वो एक बहुत बड़ा क्रांतिकारी डिसीजन गवर्नमेंट का, वो लागू हो चुका है। और उस आज की तारीख में ये हो गया। दूसरा आपको क्या है कि हर तरह की सर्विस आपको घर बैठे प्रोवाइड करनी ही पड़ेगी, ये तो आप रिक नहीं सकते। तो ये सारी मेरे शुरू के आज के में बहुत फर्क आ गया। आप उन लोगों में से हैं जिन्होंने उदयपुर अर्बन कोऑपरेटिव बैंक को बहुत छोटे से उस पर देखा है और आज इतनी तरक्की कर रही है। तो जब आपने ज्वाइन किया था और यू वर द फर्स्ट बॉय, क्या चैलेंजेस हुआ करते थे सर, क्योंकि पहले ना तो कंप्यूटर्स थे ना फ़ोन हुआ करते थे ना इंटरनेट था, कैसे आप लोगों ने शुरुआत की और कैसे लोगों को विश्वास दिलाया कि जो आप लोगों ने स्टार्ट किया है वो उनके लिए रिलायबल है? ऐसा है जैसे वो हमारे रिश्तेदार या जो भी होते हैं उसको मुलाकात होती रहती थी और वो भी आते थे कि बैंक खोल रही है, हमें फ़ायदा होगा, ये बहुत अच्छी चीज़ है। तो उसने वो भी आगे जाके बोलते रहे और फिर शेयर होल्डर बढ़ते रहे धीमे धीमे। उस वक्त 10 रुपये पर शेयर था। अच्छा, आप लोगों ने जो इन्वेस्टमेंट लोगों से करवाया था वो कितने रुपए मिनिमम से स्टार्ट करवाया? क्या बोल के आपने लोगों को बोला कि आप हमारे बैंक में
पैसा सेव करें, कोई इंस्टॉलमेंट हुआ करती थी या किस तरीके से? नहीं, 10 रुपये पर शेयर था। अच्छा, उसमें जो भी जितने शेयर लेना चाहता था दे देते थे हम। अच्छा, आपने कितने समय काम किया? मैं 6 महीने के आसपास काम किया। तो क्या उस ज़माने में किस तरीके से आप लोगों का जो डेटा हुआ करता था ना, कि इतने हमारे क्लाइंट हैं, कैसे मेंटेन किया करते थे कि इतनी किस्त आ रही है, या कैसे लोगों का डेटा? आप तो कंप्यूटर में रहता है, पहले कैसे आप लोग करते? पहले ये है कि लोगों को आगे बुला के कहते थे कि लोन मिलेगा आपको, लोन से फ़ायदा होगा और बैंक का इंटरेस्ट बहुत कम है, तो इसलिए आपको उसमें ज़्यादा प्रॉफिट रहेगा। अच्छा, आप जब 6 महीने काम किया आपने, उससे पहले क्या करते थे आप, और कैसे आपको पता चला कि ये स्टार्ट हो रहा है, मेरे को जुड़ना है साथ? मैं उसके पहले सर्विस करता था दुकान पे। अच्छा, और किसने आपको वहाँ पे ज्वाइन कराया था? मुझे इब्राहिम साहब ने ज्वाइन कराया था। क्या सैलरी हुआ करती थी आपकी? मेरी सैलरी 200 रुपये थी। 200 रुपये महीना? जी हाँ। 6 महीने ही काम? हाँ। क्या कारण रहा 6 महीने? हाँ जी, 6 महीने का क्या कारण रहा? 6 महीने बाद मेरे वो FCI से आ गया अपॉइंटमेंट लेटर, मैं वहाँ चला गया। ये जो पहली इसकी ब्रांच थी उदयपुर में? जी हाँ। कहाँ खुली थी और कितना स्टाफ था आपका? ब्रांच ये अपना कथावाला बिल्डिंग में थी। अच्छा, और उसमें 3 स्टाफ थी, मेंबर थे वहाँ 3 लोग काम। हाँ। सर अभी 50 साल पूरे कर लिए आपके, जो छोटी सी शुरुआत थी वो आज उदयपुर अर्बन कोऑपरेटिव बैंक के नाम से जाना जाता है, और उन्होंने 50 साल पूरे किए, कैसा फील कर रहे हैं, क्या मैसेज देना चाहते हैं? बहुत अच्छा लग रहा है, अच्छी तरक्की की है और खुशी होती है, क्योंकि छोटे से लेकर बड़े इतना बड़े उसमें आए, तो मुझे बड़ी खुशी है। मैंने अर्बन कोऑपरेटिव बैंक 1 जून 1985 को ज्वाइन किया था एज ए प्रोफेशनल ऑफिसर। मैं पहला बैंक का एम्प्लॉय था एज ए प्रोफेशनल ऑफिसर। उसके बाद कंटिन्यू 1993 तक तो हम मैनुअली वर्क करते थे, लेजर सिस्टम था। 1993 मिड ऑफ 1993 दो डेस्कटॉप के साथ हमने कंप्यूटर में एंट्री शुरू की, जिसके अंदर हम बचत खाता और कॉर्पोरेट अकाउंट, जिसमें ओवरड्राफ्ट अकाउंट आ गए, करंट अकाउंट आ गए और कैश क्रेडिट अकाउंट है, इससे हमने शुरू किया। ये हमारे 6 महीने तक इसका सिलसिला चला। 1 अप्रैल 1994 के दिन हमने उसको फुली ब्रांच को कंप्यूटराइज कर दिया, जिसमें हिंदुस्तान जिंक के मिस्टर प्रवीण निजावन की गाइडलाइन में ये पूरा सिस्टम लगाया गया, सिस्टम पूरा बैंक के अंदर। और उसके बाद हमने धीरे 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 जितनी भी हमारी मैनुअल एंट्री, जिसमें FDR भी आ गया, फिक्स डिपॉजिट अकाउंट, रिकरिंग डिपॉजिट अकाउंट, वो सब हमने उसको फीड किया इसके अंदर। और ये सिलसिला हमारा साल भर तक चला। उसके बाद दूसरी सब जो बैंकिंग फैसिलिटी, जिसमें उस वक्त बिल कलेक्शन का अकाउंट था, चेक कलेक्शन का अकाउंट था, वो सब हमने ज्वाइन करके पूरी ब्रांच को हमने कंप्यूटराइज कर दिया। ये ब्रांच उस वक्त के तत्कालीन चेयरमैन मिस्टर इब्राहिम अली की गाइडलाइन में, और जहाँ प्रवीण निजावन सर जो थे, जो हिंदुस्तान जिंक के चीफ थे वहाँ पे कंप्यूटर सेक्शन में, उनके गाइडलाइन में पूरा सिस्टम हमने चालू किया। उसके बाद एक एक ब्रांच में हम ब्रांच को कंप्यूटराइज करते गए। इसके बाद पन्ना दे मार्ग मेन ब्रांच थी, उसके बाद धान मंडी, फिर बड़ा बाजार, फिर फतेहपुरा, इसके बाद हम लोग फतेहनगर गए, फतेहनगर से सलूमबर, इसके बाद हिरण मगरी, और इस तरीके से सिलसिला एक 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 ब्रांच का कंप्यूटराइज होता रहा। यह सिलसिला जब तक उदयपुर में 8 ब्रांच खुली तब तक चला। बाहर की 3 ब्रांच वो भी हमने कंप्यूटराइज कर दी थी। सन 2011 में हमने एक कॉमन सबके लिए सर्वर लगाया, जो हमारा उस वक्त मेन ब्रांच, जो 2005 में हमने शिफ्टिंग कर ली थी मधुवन में, तो हमने वहाँ रेडियो फ्रिक्वेंसी से जोड़ के उदयपुर की जितनी ब्रांचेस थी उसको सब सिंगल उस पर ले लिया सर्वर के ऊपर। और ये 2011 से 2013 तक चला। 2013 के अंदर हमने बाहर की 3 ब्रांच भी इसके अंदर ऐड कर ली। तो उसके बाद अर्बन कोऑपरेटिव बैंक के 2013 में एनीवेयर बैंकिंग हमने शुरू कर ली। फिर धीरे धीरे उस वक्त के जो हमारे तत्कालीन मुख्य कार्यकारी अधिकारी थे सिराज अहमद कत्थावाला, और उस वक्त के जो चेयरमैन थे, उन्होंने उनकी गाइडलाइन में हमने इसको धीरे धीरे और जो भी सिस्टम्स है, जिसमें ATM, मोबाइल बैंकिंग, दूसरी सब जो फैसिलिटी जो आज बैंक कंटिन्यू चल रही है, उसको हमने धीरे धीरे डेवलप किया। और 2017 में बैंक का पहला ATM बोहरवाड़ी में हमने लगाया, जिसका हमको बहुत अच्छा रेस्पॉन्स मिला। उसके बाद हमने सेकंड ATM अरवाना मोल हाथीपुर में लगाया। उसके बाद हमने तीसरा ATM हमारी ब्रांच जो हिरणमगरी ब्रांच है उसी के अंदर लगाया। और आज तारीख के अंदर उदयपुर के 5 ATM हैं, जिसमें एक हेड ऑफिस के अंदर भी और एक फतेहपुरा के अंदर, खरौड़ कॉलोनी फतेहपुरा में। और आज अर्बन कोऑपरेटिव बैंक
हर तरीके से जो भी बैंकिंग सिस्टम है, मोबाइल बैंकिंग, IMPS, RTGS, नेफ्ट, उस सब में किसी भी बैंक की फैसिलिटी अडोप्ट ना करके खुद अपना ऑन ये सिस्टम डेवलप करके और ये कस्टमर को फैसिलिटी दे रही है। मैं अपने स्टाफ को मेरी तरफ से एक छोटा सा सजेशन कहो या मैं कहना चाहूँगा, उसको संदेश देना चाहूँगा कि बैंक के जितने भी एम्प्लॉई है ये समझ के काम करें कि ये मेरे अपनी बैंक है और मैं अपनी बैंक के लिए काम कर रहा हूँ, ना कि मेरे अपने ऑफिसर्स या किसी मैनेजर्स या उसकी स्टाफ के ऑर्डर पर काम कर रहा हूँ। तभी वो बैंक से जुड़ा रहेगा और चाहूँगा कि जो भी एटमोसफेयर है वो फ्रेंडली एटमोसफेयर रहे बैंक का और इसी तरीके से आगे बैंक तरक्की करती रहे। मैं कुतुबुद्दीन शेख, CEO उदयपुर अर्बन कोऑपरेटिव बैंक। मैं एज ए CEO इस बैंक में सन 2018 फरवरी में जुड़ा इस बैंक से, मैं एज ए CEO यूँ इस बैंक में, मैं सन 1987 में एज ए क्लर्क इस बैंक में ज्वाइन किया था मैंने। और मेरी बैंक सन 1972 में आज ही के दिन हमारी बैंक चालू हुई थी। जो मिनिमम मेंबरशिप थी हमारी 455, शेयर कैपिटल था हमारा 2,95,000 और डिपॉजिट थी हमारी 18,000 और एडवांस था 2,64,000 और उस साल हमारा प्रॉफिट था सिर्फ 9,000। आज 50 साल बाद हमारी बैंक 6,873 तो हमारे मेंबर हैं, 3,36,00,000 की हमारी मेंबरशिप अमाउंट है, शेयर कैपिटल है हमारी, रिज़र्व जो कि 111 करोड़ जो कि बहुत ज़्यादा होता है, डिपॉजिट हमारी बैंक की 769 करोड़ है, लगभग 800 करोड़ के आसपास आने लगी है, एडवांस हमारा 316 करोड़ है, यही हमारा नेट प्रॉफिट हमारा है 11,53,00,000। हमारी बैंक ही ऐसी बैंक है पूरे हिंदुस्तान में जो कि हमारा खुद का बैंक का अपना एक IFSC कोड है जो किसी भी कोऑपरेटिव बैंक का आज तक नहीं है। मतलब के ना होने का मतलब ये है कि किसी मल्टी शेड्यूल बैंक के पास ही होता है ये IFSC कोड और हमारी बैंक जो खाली कि उदयपुर डिस्ट्रिक्ट में ही है, तो हमारी बैंक ऐसी पहली बैंक है पूरे हिंदुस्तान में जो हमारा खुद का IFSC कोड है, जो कि अपने आप में ये बहुत बड़ी कामयाबी है हमारी इस बैंक के लिए। बैंक और आगे बढ़े हमारी, हम तो यही चाहते हैं कि बैंक और आगे बढ़े और बैंक हमारे और ब्रांच जोड़े हमारे इस बैंक के अंदर। फिलहाल तो बस यही कहना चाहूँगा मैं कि बस हमारी बैंक और तरक्की करे बस। मैं अनीस मियाँ जी, अध्यक्ष बोरायुत मेडिकल रिलीफ सोसाइटी। सबसे पहले तो मैं आज इस मौके पर उदयपुर अर्बन कोऑपरेटिव बैंक के न सिर्फ सभी कर्मचारी, न सिर्फ उनके शेयर होल्डर्स एंड डायरेक्टर्स, बाकी पूरे समाज को बधाई देना चाहता हूं कि आज उदयपुर अर्बन कोऑपरेटिव बैंक ने अपनी स्थापना के 50 वर्ष पूरे किए और पिछले 50 वर्षों में हमने देखा है कि बैंक निरंतर प्रोग्रेस किए जा रही है और आज जिस मुकाम पर है हमें बड़ा गर्व है जिन लोगों ने मिलकर इस बैंक की स्थापना की थी उन पर। और हमारी यही दुआ है कि हमारा समाज मिलकर हर क्षेत्र में सारे सोशल सर्विस के काम करे और हमारा समाज निरंतर आगे बढ़ता रहे। शुक्रिया। Congratulations to the Udaipur Urban Cooperative for completing 50 years. It's a great achievement. We have been associated with the bank for a very long time. जब हम मेरे फादर 1992 में जैसमिन का प्रोजेक्ट जब उन्होंने चालू किया था तो हमें कोई भी दूसरी बैंक से उस टाइम पर लोन नहीं मिल रहा था, कंडीशंस बहुत ज़्यादा डाली जा रही थी। उदयपुर अर्बन कोऑपरेटिव केम अहेड एंड गेव दैट लोन एंड पुट दैट ट्रस्ट इन माई फादर एंड वी हैव बिन विद उदयपुर अर्बन कोऑपरेटिव बैंक एवर सिंस 1992। इट्स एन एक्सेप्शनल बैंक टू वर्क विद एंड आई विश देम the best of luck for the next 50 years to come. Thank you. मेरा नाम यूसुफ है और मैं उदयपुर अर्बन कोऑपरेटिव बैंक का जो नया फाउंडेशन हुआ तब से मैं इस संस्था से जुड़ा हुआ हूँ और 1977 के आसपास से मैं उसके एम्प्लॉयमेंट में आया और 33 साल तक मैंने इस बैंक को सर्विसेज दिए। इनके अलावा भी एक स्पिरिचुअल रिलेशन सा इस संस्था से हमारा रहा हुआ है और आज 50 साल पूरे होकर के बैंक दिनों दिन तरक्की कर रही है, उसके लिए मेरी तरफ से और ख़ास करके जो क्योंकि मैं बोराइत का जनरल सेक्रेटरी भी हूँ उसकी तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं संस्था को प्रेषित करता हूँ और भविष्य में काफ़ी शुभकामनाएं की उम्मीद करता हूँ। अस्सलाम वालेकुम, मैं अली हुसैन वाकपुरा, बोराइत कुवैत का कन्वीनर, उदयपुर सबसे पहले उदयपुर अर्बन बैंक को उनके 50 साल पूरे होने पर बहुत बहुत मुबारकबाद पेश करता हूं।
खासकर उनके मैनेजमेंट को, एम्प्लॉई को और जितने भी शेयर होल्डर हैं उनको, और ख़ास करके उनके एक्स एम्प्लॉई को भी बहुत बहुत मुबारकबाद देना चाहता हूँ कि उनकी वजह से यह बैंक आज इस मुकाम तक पहुँची है। अर्बन बैंक ने अपने बहुत सारे माइलस्टोन तय किए हैं, जिसके अंदर उन्होंने बहुत एम्प्लॉयमेंट क्रिएट किए हैं, और उदयपुर की ये सेकंड लार्जेस्ट कोऑपरेटिव बैंक है, और मैं चाहता हूं कि वो और भी तरक्की करे फ्यूचर में, और हम सब उनका सपोर्ट करते हैं। शुक्रिया।